दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का पेपर 70% पीवाईक्यू बेस्ड ही आएगा, तो उसके इंपॉर्टेंट सवाल सबसे पहले करो। देखो, एक पंसारी को क्रम से 263 रुपए 242 रुपए केजी वाले चावल के दो किस्मों को किस अनुपात में मिलाना चाहिए कि चावल का मिश्रण 248 रुपए पर केजी मूल्य का हो। हम दो टाइप के चावल को मिलाते हैं, एक का प्राइस है 263 रुपए पर केजी, दूसरे का 242 रुपए पर केजी। पूछा किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिक्सचर का प्राइस ऐसा बने 248 रुपए पर केजी, तो किस रेशियो में मिलाना चाहिए। ऐसे सवालों को हमेशा एलिगेशन से करते हैं। 248 में से 242 घटाएंगे 6 और 263 में से 248 घटाएंगे तो 15 आ गया। तो रेशियो आगे भी 3 से काटेंगे, 3 दूनी 6 और 3 पंजे 15, यानी कि 2:5 ही सवाल का एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही है। हमेशा एलिगेशन लगाना, ये करके बताओ आप।